हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त अरशद अपने चैनल एएचपी ट्रैक्टर केयर पर आपका इस्तकबाल करता हूं। तो दोस्तों, आज फिर एक नए टॉपिक पर वीडियो लेकर आए हैं आपके लिए। तो दोस्तों, यह वीडियो आप हमारा लास्ट तक देखना। तो दोस्तों, आज हमारी दुकान पर ट्रैक्टर आया हुआ है 575 एम-कैम। तो दोस्तों, इसमें क्या कमी आई है, हमने उसी टॉपिक पर यह वीडियो बनाया है। और वीडियो लास्ट तक देखना चाहिए, क्योंकि दोस्तों लास्ट तक देखने के बाद ही सही जानकारी मिल पाती है। तो इसमें जैसे कि इसका क्लच पैडल हम प्रेस करते हैं, दबाते हैं और फिर धीरे धीरे जैसे कि छोड़ते हैं, इसमें आवाज़ आती है कंपन सी, जैसे कि गियर बॉक्स में से आवाज़ आ रही है। और दोस्तों, इसके गियर बॉक्स में कोई प्रॉब्लम नहीं, प्रॉब्लम तो क्लच में ही है। तो लगता ऐसा है जैसे कि गियर बॉक्स में से आवाज़ आ रही है और बहुत अच्छी आवाज़ आती है। चलो हम पहले आपको वह आवाज़ दिखा देते हैं। तो चलो दोस्तों, देखा दोस्तों, इसमें आवाज़ आ रही है। जैसे ही हम क्लच पैडल को दबाते हैं उस टाइम आवाज़ नहीं आती है, और क्लच पैडल को धीरे धीरे से छोड़ते हैं और ट्रैक्टर चलने की पोजीशन में आ जाता है, उसी टाइम ये आवाज़ आती है। और ये आवाज़ पूरी तरीके से गियर बॉक्स में लग रही है कि गियर बॉक्स से आवाज़ आ रही है। बाकी दोस्तों, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, आवाज़ तो इसके क्लच में ही है। और दोस्तों, इसका रिलीज बैरिंग भी सही है, क्योंकि हम जैसे ही हाफ क्लच भी दबाएंगे तो रिलीज बैरिंग अपना काम करना शुरू कर देता है। जैसे ही हम पैडल को थोड़ा दबाएंगे तो ये घुमाव शुरू हो जाता है, और चाहे आखिर तक भी। तो इसकी तो आवाज़ नहीं है, तो इसमें क्या प्रॉब्लम है, तो आप यह वीडियो हमारा लास्ट तक देखना। हम इसमें देखते हैं और आपको दिखाएंगे। इंशाल्लाह हम बहुत बारीकी से आपको समझाएंगे कि इसमें क्या प्रॉब्लम आई है। तो दोस्तों, आप हमारा यह वीडियो लास्ट तक देखना, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक कर देना और आगे अपने और दोस्तों में शेयर कर देना। तो चलो हम अभी जल्दी से इसके दो पार्ट कर लेते हैं। तो हाँ, तो दोस्तों, अभी हम इसके दो पार्ट कर रहे हैं। दो पार्ट करने के बाद हम इसमें देखते हैं क्या कमी आई है। तो अभी हम इसका यह रिलीज बैरिंग देखते हैं। यह बिल्कुल सही है, इसमें प्ले नहीं है और ना ही आवाज़। और यहाँ से इसका ये क्लच प्लेट भी दिख रहा है, बिल्कुल सही है। तो अभी हमें इसका ये क्लच असेंबली खोल लेनी है जल्दी से, क्योंकि दोस्तों हमें यह काम जल्दी जल्दी करना पड़ेगा। ऐसे तो वीडियो बहुत बड़ा हो जाता है, और ऐसे भी क्लच के तो बहुत वीडियो हमने डाल रखे हैं। तो दोस्तों, इसका मेन फॉल्ट यहाँ पे है। ये बैरिंग 6204, ये इसका जाम है, बुरी तरीके से जाम है। जैसा कि आप देख सकते हैं, इसका प्लाई व्हील भी यहाँ से गर्म होके हीट होके ब्लैक सा हो गया है, और लाल कुछ ब्लैक सा ऐसा कलर दिख रहा है। ये बहुत ज़्यादा हीट हुआ है। तो दोस्तों, हम इसको भी जल्दी से खोल लेते हैं। तो यह देखिए, इसका क्लच प्लेट यह बिल्कुल सही है और असेंबली भी सही है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम उस बैरिंग की है। तो हम जल्दी से यह बोल्ट खोलने के बाद इसका प्लाई व्हील भी उतारते हैं। तो हमने इसका प्लाई व्हील देखे दोस्तों, इसका बैरिंग बहुत बुरी तरीके से जाम है, बहुत ज़्यादा जाम है। और ये जाम होने की वजह से यहाँ पे बहुत ज़्यादा हीट हो रहा है। तो दोस्तों, हम इसको कैसे निकालते हैं यह प्रक्रिया भी देखिए। हम एक कपड़ा ले लेते हैं, बनियान का नरम कपड़ा, नरम होना चाहिए, कॉटन। ये कुछ इस तरीके से इसको ठोकते रहते हैं, और बैरिंग के फिक्स साइज़ का ही कोई सॉफ्ट वगैरह कुछ ऐसा। मैंने तो ये आइसर सिंगल सिलेंडर की डिफरेंशियल पिन ले रखी है, ये इसमें बिल्कुल फिक्स आती है। और दोस्तों,
इसमें ब्रेड फीस होता है, उससे भी निकाल सकते हैं, उससे और भी ज़्यादा आसान है। या मिट्टी में पानी लगा के उसका मिट्टी का जो गारा सा बना लेते हैं, उससे भी ये निकल जाता है बआसानी। ऐसे मैंने तो इसमें बनियान का कपड़ा लगाया है क्योंकि वो नरम होता है, और ऐसे ठुकराते रहते हैं और बेरिंग बाहर आ जाता है कुछ इस तरीके से। तो इसका बेरिंग ये बाहर आ चुका है। ये जो मैंने कपड़ा इसमें ठुस्सा था, इसकी पोजीशन देखिए क्या हो गई है। तो दोस्तों इसका मेन रीज़न ये बेरिंग है 6204, ये जाम है। तो हम जल्दी से इसका यह बेरिंग बदल लेते हैं। ये देखिए ये बिल्कुल जाम है। तो ये बेरिंग नया हमें पहले कुछ इस तरीके से शाफ्ट में लगा के देखना है, क्लच शाफ्ट में, और फिर यहाँ पे क्रैंक शाफ्ट में इसे फिटिंग कर लेना है कुछ इस तरीके से। तो दोस्तों अगर हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे आप अपने और दोस्तों में शेयर करना, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना। तो दोस्तों इसकी मेन वजह ये एक छोटा सा बेरिंग जिसकी कीमत 100-150 रुपया, और आवाज़ बहुत ज़्यादा। दोस्तों कोई भी पार्ट हो, छोटा या बड़ा, कोई पार्ट भी ख़राब होता है उसकी प्रॉब्लम बड़ी होती है। और दोस्तों इसके टूटने के बाद फिर क्लच प्लेट भी टूटने की संभावना होती है। तो अभी हम इसे जल्दी से फिटिंग कर लेते हैं क्योंकि हमें आपको एक बार फिर इसकी ड्राइव करके दिखाना है कि हमारी प्रॉब्लम सोल्व हुई कि नहीं। तो अभी हम जल्दी से इसको फिटिंग कर लेते हैं। और दोस्तों कमेंट में भी ज़रूर बताना कि वीडियो अच्छा है या नहीं, क्योंकि उससे हमें अगर कुछ कमी रह जाती है तो उससे कमेंट आप करोगे तो उसमें हमें सुधार की गुंजाइश बनती है। तो दोस्तों यहाँ क्लच शाफ्ट पर थोड़ा ग्रीस लगा लेना है क्योंकि ये शाफ्ट यहाँ से जो क्रैंक शाफ्ट में हमने बेरिंग लगाया है 6204, ये वहाँ पर फिटिंग होती है। इसकी असेंबली बिल्कुल सही है। चलो तो अभी हम इसको ज्वाइंट करते हैं। ज्वाइंट करने के बाद जल्दी से हम आपको दिखाते हैं कि इसकी प्रॉब्लम सोल्व हुई कि नहीं। चलो तो सलमान, चलो। चलो और आने दो। तो अभी हमने इसका क्लच जो है ना ये फिटिंग कर लिया है, और इसका ये डोगल पिन ये थोड़ा टाइट है। हमें ऐसे धीरे धीरे ये 19 नंबर के बोल्ट टाइट करने हैं दोनों तरफ से। सलमान करते रहो भाई कुछ इस तरीके से। तो हम जल्दी से इसको फिटिंग कर लेते हैं, अभी आपको चला कर दिखाएंगे। तो अभी हमारा ये ट्रैक्टर कंप्लीट है। तो अभी हम इसको ड्राइव कर देखते हैं इसका ये फ्री प्ले। तो चलो हम अभी ड्राइव करते हैं कि इसकी प्रॉब्लम सॉल्व हुई कि नहीं। तो दोस्तों हमने क्लच पैडल दबाया और फिर देखो धीरे धीरे छोड़ रहे हैं। इसमें अब आवाज़ बिल्कुल भी नहीं है, ये बिल्कुल स्वस्थ हो गया है। अब ये बिल्कुल सही है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। दोस्तों अगर यह वीडियो हमारा आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करना। हम आगे जल्दी ही कोई नेक्स्ट वीडियो में आपको मिलेंगे, क्योंकि वीडियो बनाने में थोड़ा टाइम तो लगता है, इसलिए हम जल्दी ही मिलेंगे इंशाल्लाह।
आप स्वस्थ रहे, हम यही कामना करते हैं। खुदा आपको खुश रखे। तो हम जल्दी ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।